वाह जेसीबी हो। वाह साइड पे तो एक ट्रेन भी है। चलो इसको ऑन कर देते हैं। ट्रेन वो वाह ब्यूटीफुल वो। हे यहाँ पे एक लाइन है, चलो इसको हटा देते हैं। जेसीबी वो हो बस गया रेल वो हो। वाह ग्रीन कलर का हेलीकॉप्टर। चलो हेलीकॉप्टर आगे बढ़ो। वो ये क्या है? एलिफेंट। ई फॉर एलिफेंट। चलो एलिफेंट तुमको ऑन कर देते हैं। बॉक्स से बाहर आ जाओ। वो नो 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 इस तरफ जाओ। वो वाह कितने सारे टॉयज। चलो एलिफेंट तुम साइड में बैठो। इसको ऑन कर देते हैं। एलिफेंट तुम आगे बढ़ो। ओह नो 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 इस तरफ इस तरफ। वो ये तो एलिफेंट का मम्मी है। चलो बेबी एलिफेंट तुम बंद होके मम्मी के पास बैठ जाओ। वो ये क्या है? ये तो बिना सिर वाला जानवर है। चलो इसको भी ऑन कर देते हैं। बिना सिर वाले जानवर तुम आगे बढ़ो। वो कितना स्पीड से जा रहे हो। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। वो बिना सिर वाले जानवर का तो सिर मिल गया। ये तो एक डायनासोर है। चलो इसको ऑफ कर देते हैं और हेल्प लाते हैं। चलो फायर ब्रिगेड तुम हमारा थोड़ा सा हेल्प कर दो। डायनासोर का सिर नीचे लाना है। चलो डायनासोर तुम थोड़ा सा साइड में हो जाओ। फायर ब्रिगेड तुम्हारा हेल्प कर रहा है। वो हो अभी फायर ब्रिगेड का लेडर ओपन हो गया और डायनासोर का सिर अभी नीचे आ जाएगा। वो डायनासोर का सिर हम लोग लगा देते हैं। वो हो चलो डायनासोर तुम तो फिक्स हो गए। तुम थोड़ा सा साइड हो जाओ। वो ये तो मंकी है। और देखो फ्रेंड्स कितने सारे टॉयज। इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। वो ट्रेन भी ऑन कर दिया। वो हो और हमको एक हेलीकॉप्टर भी दिख रहा है। चलो हम हेलीकॉप्टर उड़ाते हैं। वो